अस्सलाम वालेकुम, जुम्मा मुबारक। उम्मीद आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो भाई आज की वीडियो के अंदर हम लेके आए हैं अल्काटेल का टैबलेट 9027। ये लोगो आपको क्यू की तरह लग रहा होगा, जो अक्सर ज्यादातर लोग मुझसे भी पूछते हैं भाई क्यू मोबाइल का टैब है। ये क्यू का टैब नहीं होता, ये अल्काटेल के ब्रांड का टैबलेट होता है। आपको एक मिनट इसको पहले रीस्टार्ट करके चेक कराते हैं। ये अल्काटेल का मॉडल है, ये मोबाइल इसका कैरियर आता है, ठीक है। अच्छा, ये आप दिखा सकते हैं, ये क्वांटिटी आ गई है अल्काटेल के मॉडल की। 8 इंच के डिस्प्ले के अंदर है। और ये देखें आप, ये क्या लिखा हुआ आ रहा है भाई, अल्काटेल। ये क्यों नहीं है, ये अल्काटेल का ब्रांड है। 2018 में ये लॉन्च हुआ था और 2 GB इसकी रैम है, 16 GB स्टोरेज है, 5 मेगापिक्सल इसका कैमरा होता है। अगर बैटरी की बात करें तो बैटरी इसकी 4080 mAh की इसकी बैटरी होती है। और इसके अलावा एंड्रॉइड वर्जन की अगर हम बात करें तो एंड्रॉइड 8.1 आता है। कम रेट के अंदर सबसे बेस्ट चीज जो दी हुई है वो अल्काटेल ने दी हुई है, ठीक है। अल्काटेल के 232, 332 के टैबलेट्स की भी हमने काफी ज्यादातर वीडियोस वगैरह बनाई हुई यूट्यूब पे जो है। आपको इसके बारे में हम एक और चीज ये बताएंगे कि अल्काटेल के पार्ट्स वगैरह मिलते हैं, ठीक है। और दूसरी बात ये कि इसका आप रिजल्ट चेक करें खाली। आप ये सिर्फ कंडीशन दिखा सकते हैं कि ये कंडीशन कैसी है। बस डब्बे में डाल लो, बॉक्स पैक हो जाएगा भाई। या आप इसका डिस्प्ले चेक करें भाई। अच्छा, बात करते हैं कैमरे की। कैमरा चेक करते हैं पहले इसका, ठीक है, कि भाई इसका जो 5 मेगापिक्सल नॉर्मल कैमरा कहलाता है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये इसका कैमरा आ गया, ठीक है। इसके अलावा फ्रंट जो होता है वो वही 2.1 आता है, लेकिन फ्रंट कैमरे का रिजल्ट भी बहुत अच्छा है, जो वीडियो के अंदर आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है। और इसके अलावा शॉप की लोकेशन हम आपको बता देते हैं। अच्छा, शॉप की लोकेशन जो है टैबलेट किंग के नाम से शॉप है। शॉप नंबर G69 है, सदर अहमद टावर कराची। इसके अलावा व्हाट्सएप पे आपको तीनों नंबर बता रहे हैं भाई, 0321 8925 053